नंबर 32, इसमें दे रखा है 3 की पावर 25 प्लस 3 की पावर 26 प्लस 3 की पावर 27 प्लस 3 की पावर 28। ये किससे कंप्लीटली डिविजिबल होगा इस ऑप्शन से देखने का। तो हम अगर 3 की पावर 25 कॉमन ले लें इसमें से तो क्या आ जाएगा 1 प्लस 3 प्लस 3 स्क्वायर 3 की पावर 9 प्लस 6 9 प्लस 27 प्लस 9 प्लस 3 प्लस 40 आ जाता है। तो 3 की पावर 25 इंटू 40, और अगर हम इसमें 3 की पावर 24 इंटू 3 इंटू 4 इंटू 10 लिख देते हैं तो ये 3 की पावर 24 इंटू 30 इंटू 4 लिख देते हैं ऐसे, 3 और 10 की मल्टीप्लाई कर देते हैं 30। तो ऑप्शन देखें अगर हम तो ऑप्शन जो डी है वो इसमें आ रहा है 30, तो इससे कंप्लीटली डिविजिबल होगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी।